हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं बैटल ग्राउंड। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं सोनी एस8 D40 वर्सेस जेब्रॉनिक्स इंडी 4.1 के बीच में बैटल ग्राउंड। आप लोगों की यार बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि इन दोनों के बीच में बैटल ग्राउंड करिए एंड बताइए कि यार कौन सा मॉडल बेस्ट है। सो आज आपके सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं क्योंकि आज हम दोनों मॉडल्स को साइड बाय साइड कंपेयर करेंगे साउंड क्वालिटी में एंड आपको बताएंगे कि यार कौन सा मॉडल बेस्ट है। बाकी दोस्तों आज की वीडियो में प्लीज अपने हेडफोन्स का यूज करेगा, तभी आपको एग्जैक्ट में साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा कि यार कौन से मॉडल में हमें ज्यादा बढ़िया साउंड क्वालिटी मिल रही है। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस दे दी है एंड अनबॉक्सिंग वीडियोस में मैंने आपको डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बताया है। अगर आपको डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में जानना होगा दोनों मॉडल्स के, सो जरूर से आप अनबॉक्सिंग वीडियोस को देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक दे दूंगा एंड मैं आपको इन दोनों का प्राइस भी बता देता हूं। दोस्तों जेब्रॉनिक्स इंडी का अभी करंट प्राइस चल रहा है 6,500 रुपीज एंड सोनी एस8 D40 का करंट प्राइस चल रहा है 8,500 रुपीज। दोस्तों अगर आपको ये दोनों मॉडल्स में से कोई सा भी मॉडल परचेस करना होगा तो डेफिनेटली आप गुप्ता रेडियो से परचेस कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको गुप्ता रेडियोस का फोन नंबर एंड एड्रेस मेंशन कर दूंगा एंड अगर आपको दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना होगा तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। जल्दी हम वहां पर इन दोनों मॉडल्स का हिंदी पे भी साउंड टेस्ट डाल देंगे। सो अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो जल्दी से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक मिल जाएगा। सो यार वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। राउंड 1 without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. No stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Right where they know. Liars. Right where they wanna show. Singers. Sing what they told. Time it is. Marvin Devine, Hoover, Axel, and you know how we do. You know what time it is. Marvin Devine, Hoover, Axel. You know how we do. Inspired on my way to play the bay while you're alone. Left home in West LA, I'm not excited. Someone inspired on my way to play the bay while you're alone. राउंड 2 She loves me as she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't
don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Round 3. Exit with your life. Exit with your life. Round 4. तो दोस्तों कैसा लगा आपको दोनों मॉडल्स का साउंड, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार अब आपको बहुत अच्छे तरीके से पता लग गया होगा कि इन दोनों मॉडल्स में से हमें एक्चुअल पर कौन से मॉडल की साउंड क्वालिटी ज़्यादा बेटर मिल जाती है एंड कौन सा मॉडल वैल्यू फॉर मनी डील पर आता है। सो मुझे अपना एक्सपीरियंस ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। चलिए दोस्तों, अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूं। दोस्तों अगर मैं बिल्कुल क्लियर आपको बताऊं ना, अगर आपका बजट कम है एंड आपको वैल्यू फॉर मनी डील पर चाहिए कोई होम थिएटर, तो डेफिनेटली आप जेब्रॉनिक्स इंडी को परचेस कर सकते हैं। दोस्तों आज की डेट में भी ये मॉडल दी बेस्ट ऑप्शन है एंड अभी दोस्तों वैसे इसका करंट प्राइस चल रहा है 6500 रुपीज़। बट दोस्तों अगर आप इस मॉडल को सेल्स में परचेस करेंगे ना, तो उस टाइम पर यार दोस्तों ये मॉडल हमें ओनली 4000 रुपीज़ में भी मिल जाता है। सर इस प्राइस पॉइंट में मेरे हिसाब से काफ़ी बेटर ऑप्शन है, क्योंकि दोस्तों हमने सोनी ऐसे D40 को इसके साथ साइड बाय साइड कंपेयर करा। सर साउंड क्वालिटी में भी मुझे जेब्रॉनिक्स इंडी काफ़ी बेटर लगा है, स्पेशली दोस्तों लाउडनेस ज़्यादा बेटर हमें मिल जाती है सोनी ऐसे D40 से। क्लियर ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों जेब्रॉनिक्स इंडी हमें 120 वाट्स RMS पर मिलता है एंड सोनी ऐसे D40 केवल 80 वाट्स RMS पर मिलता है। सो लाउडनेस जो है वो जेब्रॉनिक्स पर हमें बहुत अच्छी लगी है। साथ में दोस्तों यार जो बेस क्वालिटी है वो भी मुझे स्लाइटली बेटर लगी है जेब्रॉनिक्स इंडी में। सो मेरे हिसाब से दोस्तों यार जेब्रॉनिक्स बेटर ऑप्शन है अकॉर्डिंग टू प्राइस एंड साउंड क्वालिटी वाइज। बाकी आप लोग अपना एक्सपीरियंस मुझे कमेंट करके बताइएगा। सोनी ऐसे D40 की भी दोस्तों साउंड क्वालिटी अच्छी है। अगर हम वोकल्स क्वालिटी की बात करें, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी की बात करें, तो यार वहाँ पर सोनी को कोई भी हरा नहीं सकता है, वहाँ पर सोनी क्लियर विनर है। बट अगर आपको लाउडनेस भी अच्छी चाहिए, बेस भी अच्छा चाहिए, तो मेरे हिसाब से आप जेब्रॉनिक्स इंडी को परचेस करिएगा, वो एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। तो दोस्तों यही था मेरा लाइव एक्सपीरियंस, जो कि मैंने टू बी ऑनेस्ट आपको बता दिया है।
फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहेगा तो ज़रूर से मेरे से पूछ लीजिएगा। सो यार आशा करता हूँ दोस्तों ये बैटल ग्राउंड आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये बैटल ग्राउंड पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स की साउंड को और डिटेल में जानना होगा तो ज़रूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।